بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يعمل سوءا يجز به صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں اور امت مسلمہ کے مقدس مار بہنوں، ایک بات پہلے سے عرض کر دوں کہ ماشاءاللہ آپ حضرات دین سیکھنے کی طلب سے تشریف لاتے ہیں، خواتین بھی آتی ہیں، تو خواتین کا نظم یہ ہے کہ جو خواتین بچوں کے بغیر ہیں وہ تہ خانے میں تشریف لے آئیں تاکہ انہیں یکسوئی بھی نصیب ہو، اور جو خواتین بچوں کے ساتھ تشریف لاتی ہیں ان کے لیے جو دائیں طرف نئی عمارت ہے وہاں ان کا انتظام ہے، اور اس بات کے اہتمام کے ساتھ کہ بچے بھی ان کے ساتھ خاموشی کے ساتھ بات سنیں تاکہ دیگر خواتین کو تکلیف نہ ہو۔ جو بغیر بچوں کے ہیں وہ مسجد کے تہ خانے میں ہیں، اور جو بچوں کے ساتھ ہیں یا کسی عذر کی وجہ سے مسجد میں نہیں آ سکتی وہ بھی وہاں جا سکتی۔ وہ جو نئی عمارت ہے اور اس کا جو پہلا مرحلہ پہلا حصہ ہے وہاں ان کا انتظام ہے، لیکن اس امید کے ساتھ کہ ان کے بچے بھی ان کے ساتھ خاموشی کے ساتھ وہاں بیٹھے ہوں تاکہ دوسروں کو تکلیف نہ ہو۔ دور دراز سے مجمع تشریف لاتا ہے اور دین کی بات سننے کے لیے آتا ہے، تو پھر اس کی چاہت ہوتی ہے کہ اسے یکسوئی کا اور خاموشی کا اور اطمینان کا ماحول نصیب ہو۔ تو سبھی خواتین اس کا اہتمام کریں گی تو سب کے لیے یہ بات سہولت کی ہوگی۔ ہم نے قرآن کی ایک آیت پڑھی ہے، اور قرآن کے اور بھی بہت ساری آیات ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات ہیں، وہ عام طور پہ جو غلط فہمی ہے، دو غلط فہمی ہیں، ان کا ازالہ ہے ان آیات میں، اور ان دونوں غلط فہمیوں کا نتیجہ یہ ہے کہ آج عبادات میں ذوق شوق نہیں اور عبادات میں سستی بہت ہے، معاملات میں صفائی اور دیانت نہیں ہے، اخلاق سنوارنے کا اہتمام ختم ہو گیا، معاشرت میں راحت نہ رہی، معاشرت تکلیف کا باعث بن گئی، یہ سستی، یہ کاہلی، یہ گناہ اور ان گناہوں پر اصرار اور یہ بد دیانتی پر مرنے والے یہ معاملات، معاشرت کا خراب سے خراب تر ہوتے چلے جانا، اس کی وجہ دو غلط فہمیاں ہیں۔ ایک غلط فہمی تو یہ ہے کہ عام ذہن یہ ہے اور عام تصور یہ ہے کہ نیکی کا بدلہ اور اس کی جزا اور برائی کی جزا، برائی کی سزا، اس کا تعلق آخرت سے ہے، دنیا سے نہیں۔ اچھے اور برے اعمال کا نتیجہ قیامت میں ہوگا، میری آج اور کل کی زندگی سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔
इस गलत तसव्वुर का नतीजा यह है कि इबादात में सुस्ती। दफ्तर जाने में सुस्ती नहीं, बच्चों को स्कूल भेजने में सुस्ती नहीं होती। बच्चा सुस्ती भी करे तो माँ बाप पहले से तैयार हो जाते हैं। क्यों? पता है कि इसका नफा और नुकसान दुनिया में आएगा। वहां सुस्ती नहीं है, वहां चुस्ती है, क्योंकि वहां यकीन यह है कि इसका नफा और नुकसान दुनिया में होगा। अगर हड़ताल हो जाए तो लोग हड़ताल करने वालों को कोसते, खुशी नहीं मनाते कि अच्छा आज छुट्टी हो गई। हाँ, बच्चे खुशियां मनाते हैं कि आज स्कूल नहीं जाना पड़ेगा। क्यों? उन्हें अब तक ये पता नहीं उन्हें कि इसका नफा नुकसान दुनिया में होगा। माँ बाप को पता है, वो परेशान हो जाते हैं, वो परेशान हो जाते हैं। जिन्हें पता नहीं है उन्हें फिक्र भी नहीं है। बाजार रोज जाता है, तिजारत करता है, मजदूरी करता है, मुलाजमत करता है, उसमें सुस्ती नहीं करता। पता है ना इसका नफा नुकसान दुनिया में। नेकी के आमाल या बुराई के आमाल, इनका नफा नुकसान दुनिया में है इसका तसव्वुर नहीं, इस पे यकीन भी नहीं। और ये गलत तसव्वुर बन बैठा है कि अच्छे और बुरे आमाल का नतीजा तो मरने के बाद होगा। बच्चा स्कूल ना जाए तो माँ बाप परेशान, बच्चा नमाज ना पढ़े माथे पे बली नहीं आता, कान पे जूई नहीं रिंगती। क्यों? कोई बात नहीं। अरे मियां स्कूल भी ना भेजो ना, नहीं ऐसा नहीं करो। यकीन है कि उसका नफा नुकसान दुनिया में होना है। नमाज पढ़ ली या छोड़ ली क्या होना है, इसका नफा तो मरने के बाद होगा ना, नुकसान भी मरने के बाद। इस गलत तसव्वुर का और इस नादानी का नतीजा यह है कि आज आमाल में सुस्ती है, इबादात में कोताही है, अखलाक में बर्बादी है, माशरत में ईजा है, मामलात में नाइंसाफी और जुल्म है। ज़हनियत ये बन गई कि जजा और सजा का जो अल्लाह का कानून है वो मरने के बाद है। इसलिए गुनाहों पे इसरार करता है, जहर नहीं खाता। क्यों नहीं खाता भाई? इसका नुकसान दुनिया में नजर आता कि लोग मर जाते हैं। और अगर गलती से बेटा खा ले चैन नहीं आता, जब तक के डॉक्टर के पास ना ले जाए, उसके असरात ना खत्म कर ले, क्योंकि यकीन है, मुशाहिदा है कि इसका नुकसान इस दुनिया में होता है, जान चली जाती है। लेकिन गुनाह का ये रिएक्शन दुनिया में होता है, उसके बारे में तो हमने जहन ये बना लिया है वो तो मरने के बाद होगा। इसलिए हराम भी खा लेता है, जहर नहीं खाता, हराम खा लेता है। जहर नहीं खाता, सूद खा लेता है।
जहर नहीं खाता, रिश्वत खा लेता है, क्योंकि इसका जहन ये बना हुआ है कि हराम खाने से, रिश्वत लेने से, सूद लेने से, मामलात में बद्दयानती और खयानत करने से दुनिया में तो कोई नुकसान नहीं होगा ना, यहां तो स्टेटस अच्छा हो जाएगा ना भाई, यहां तो गाड़ी हो जाएगी, कोठी हो जाएगी, बंगला हो जाएगा, स्टेटस हो जाएगा। जहर नहीं खाता इसलिए कि ईमान है, मुशाहिदा है कि दुनिया में इसका नुकसान होगा। सूद खा लेता है, यतीम का माल खा लेता है, बेटियों का माल खा लेता है, बहनों का माल खा लेता है, भाइयों के नाहक माल पे सांप की तरह बैठ जाता है, बद्यांती कर लेता है, इसलिए खुशी खुशी कर लेता है कि ये जहालत इसके अंदर बैठी हुई है, ये गलत तस्वुर बैठा हुआ है कि इसका दुनिया में नुकसान कोई नहीं होना। इसलिए गुनाहों पे इसरार होता है, हिम्मत ही नहीं करता गुनाह छोड़ने की। हिम्मत करे क्यों? हिम्मत कराने की जो चीज होती है वो तो नुकसान और नफा, आज वो तो है नहीं। हम जो रोज दफ्तर जाते हैं, रोज बाजार जाते हैं, रोज बच्चों को स्कूल भेज देते हैं, खून पसीने का पैसा लगाकर उनको इदारों में दाखिल करते हैं, ये क्यों हिम्मत करते हैं? इसलिए कि हमारे सामने उसका नफा है, न करने पर उसका नुकसान भी सामने है। लेकिन नेकी और बदी के आमाल पर जजा और सजा का जो खुदा का कानून है उसके बारे में हमारी गुमराही ये है, हमारी गलत फहमी ये है कि वो कानून जजा और सजा का मरने के बाद यहां कुछ नहीं होना। और इसका नतीजा ये है कि आज अमाल में सुस्ती बढ़ती जा रही है, हिम्मत ही नहीं होती। कितने अरसे से अच्छे माहौल में आता है, फजर काबू में नहीं आ रही, फजर काबू में नहीं आ रही। कितने अरसे से ये बातें सुनता है, बाजार का दीन जिंदा नहीं हो रहा। कितने अरसे से ये कानों में बातें पड़ती हैं लेकिन अखलाक दुरुस्त होने को नहीं आ रहा है। ये तो तब आती है भाई कि जब ये ज़हनियत हो जाए, ये यकीन आ जाए कि अल्लाह ताला का जो कानून है जजा का और सजा का, उसका निफाज इस दुनिया में भी है। दुनिया में भी है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हस्सिनु अम्वालकुम बिज़्ज़का, कोई जक़ात अच्छे तरीके से दे दे इस दुनिया में उसे नफा मिलेगा, क्या उसका माल जाया होने से महफूज हो जाएगा। अब बताइए हम हिफाजत के लिए और क्या कुछ करते हैं? और फिर ये नहीं फरमाया कि सिर्फ माल महफूज होता है, फरमाया माल बढ़ भी जाता है।
सिर्फ महफूज नहीं होता, बढ़ भी जाता है। अब माल महफूज भी हो रहा है, बढ़ भी जा रहा है, बताइए फिर भी कोई जकात में कोताही कर सकता है? खुशी खुशी देगा। कारोबार में सरमाया क्यों लगाता है? इसलिए लगाता है कि ऐसे पड़ा हुआ है महफूज हो जाएगा और नफा भी आना शुरू हो जाएगा। ऐसे पड़ा हुआ है जाया हो जाएगा, महफूज भी हो जाएगा, नफा भी आना शुरू हो जाएगा और कारोबार बड़ा शानदार है, तो कितनी इत्मीनान होता है, कितना इत्मीनान होता है। और कोई ऐसी रहनुमाई कर दे तो उतना उसका कितना एहसान मंद हो जाता है, क्या इतने अच्छा कारोबार बताया, माल बढ़ भी रहा है, महफूज भी हो गया, बड़ा अच्छा मेरा मोहसिन है, बड़ी अच्छी रहनुमाई की है। क्यों भाई? उसका नफा आज नजर आ रहा है। और अगर कोई मौली साहब कह दे मियां जकात दे दो, यार ये तो जकात ही मांगते रहते हैं। उसे अपना खैरखा नहीं समझता, उसे अपना मोहसिन नहीं समझता। लेकिन बड़ा मोहसिन है वो, तो अल्लाह की बात बता रहा कि यहां सरमायाकारी करोगे माल भी महफूज हो जाएगा, माल बढ़ भी जाएगा। दुनिया में तो लोगों के तजुर्बे हैं, गलत भी हो सकते हैं, लोगों का इल्म है, गलत भी हो सकता है, लोगों का मुशाहिदा है, गलत भी हो सकता है। अल्लाह का इल्म तो सच्चा है, अल्लाह का कहा तो सच्चा है। तो आज जो आमाल में कोताही है और इबादात में सुस्ती है और मामलात में खयानत है और अखलाक की खराबी है, उसकी वजह यह है कि उसके रद्द अमल का इस दुनिया में होने का यकीन नहीं है। इसका रद्द अमल मेरी जिंदगी में आएगा? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाने लगे रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर तुम ये पांच चीजें करोगे तो फिर पांच चीजों की शक्ल में उसका नतीजा भी देखोगे इस दुनिया में। अगर तुम्हारे आमाल ऐसे होंगे तो फिर उसका नतीजा ऐसा होगा। अल्लाह के नबी ने बताया, फरमाया जब तुम धोखा दोगे ना और बदनियती करोगे तो तुम्हारे दिलों में हर वक्त खौफ रहने लगेगा, तुम्हारे दिलों में हर वक्त खौफ रहने लगेगा। मा ज़हर अल गुलूर फी कौमिन इल्ला अल्कल्लाहु फीहिम अर्रौब, जब तुम में गुलूर धोखा बदयानती आ जाएगी तो तुम्हारे दिल में हर वक्त खौफ रहने लगेगा, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं कल बाजार खुलेंगे ही नहीं खुलेंगे, पता नहीं कहीं डॉलर ऊपर चला जाएगा नीचे आ जाएगा। अजीब सी एक बेचैनी है। फरमाया ये करोगे तो इस दुनिया में ये रद्द अमल आएगा। अमन कहीं नहीं रहेगा। सिंगल पे खड़े हो तो खौफ होता है कोई लूटने ना आ जाए, गाड़ी रश में फंस जाए तो खौफ होता है कोई आ ना जाए, अमन नहीं रहेगा, अमन नहीं रहेगा। हमारे सच्ची नबी ने बताया कि ये इस बदअमली का नतीजा माशरे पे आएगा।
ये आएगा। लेकिन हमारे यहाँ तो चूंकि इस पर ईमान ही नहीं है तो कौन इसकी फिक्र करे। ये धोखा चाहे सरकारी इदारे हैं चाहे निजी इदारे हैं, हर जगह ये खयानत मौजूद है। गरीब है या अमीर, ये खयानत हर जगह सिवायत की हुई है। और इस खयानत की एक बड़ी वजह कि जब हम किसी को कोई ओहदा दे रहे होते हैं, मनसब दे रहे होते हैं, तो क्या देखते हैं? डिग्री देखते हैं, पढ़ाई देखते हैं, डिग्री देखते हैं, पढ़ाई देखते हैं, और ये देखते हैं सवारिश किसकी बढ़िया है। ये देखने की जहमत ही नहीं करते कि इसमें अमानत और दयानत भी है या नहीं। इसमें अमानत और दयानत भी है या नहीं। डिग्री देख ली, पढ़ाई देख ली, सिफारिश देख ली, रिश्वत देख ली, दयानत कोई नहीं देखता, अमानत कोई नहीं देखता। और इस खयानत का नतीजा ये है कि आज अमन न रहा, हर शख्स अंदर से खौफ ज़दा है। फरमाया ये करोगे तो इस दुनिया में ये रद्द अमल आएगा। दूसरी बात फरमाई, मा ज़हर ज़िना फ़ी क़ौमिन, जब किसी कौम में जिना की कसरत होगी तो उस कौम में अमवात की कसरत होगी, तरह तरह की बीमारियां, अचानक मौत, आज रोज बरोज जिना के असबाब बढ़ते चले जा रहे हैं। लड़की और लड़कियों की मखलूत तालीम, मर्द औरत का आजादाना मेल जोल, बेहिजाबी और उरियानी, जब ये सारे जिना के असबाब बढ़ेंगे तो फिर किसी बच्चे और बच्ची के लिए अपनी इफ्फत और पाक दामनी बचाना आसान तो ना होगा। फिर इसकी तवक्को रखना कि वो साफ सुथरी जिंदगी गुजारे। लेकिन आए रोज इन असबाब में हम इजाफा क्यों कर रहे? इसलिए कर रहे कि हमें ये यकीन नहीं कि इस जिना का रिएक्शन मेरे माशरे पे आएगा। इन जिना के असरात मेरे माशरे पे पड़ेंगे, नई नई बीमारियां जन्म लेंगी, अमवात की कसरत होगी। बढ़ते चले जा रहे हैं। अस्पताल में आप जाएंगे, सफाई बहुत हो, साफ, क्योंकि उनके पास एक इल्म है और वो सही इल्म है कि जहां गंदगी होती है वहां जरासीम होते हैं। ये इल्म उनके पास है कि जहां गंदगी होती है वहां जरासीम होते हैं, लेकिन इसलिए वो गंदगी साफ करते हैं ताकि बीमारी के जरासीम न हो। लेकिन उन बेचारों के पास ये इल्म नहीं है कि जहां बेहयाई होती है वहां भी बीमारियों के जरासीम होते हैं। उनके पास ये इल्म नहीं है, इसलिए गंदगी तो नहीं होती लेकिन बेहयाई होती है। इसलिए कि जो इल्म उन्होंने पढ़ा है उसमें है कि जहां गंदगी होगी वहां बीमारियों के जरासीम होंगे, सफाई कर लेते हैं। लेकिन उनके पास अपने नबी का ये इल्म नहीं है और इस इल्म पे यकीन नहीं है कि जहां बेहयाई होगी वहां बीमारियों के जरासीम होंगे और बीमारियां भी ऐसी कि तुम्हारे अबाव अजदाद ने उसका नाम भी नहीं सुना हो। तो गंदगी से तो अपने दफ्तर साफ कर लेते हैं,
लेकिन बेहयाई से अपने तालीमी इदारे भी साफ नहीं रखते, शिफा खाने भी साफ नहीं रखते। तो जिसका नुकसान आज नजर आ रहा है ना, उससे तो बचते हैं, लेकिन जिसके नुकसान के बारे में हमें अल्लाह के नबी ने बताया है, उस पर चूंकि यकीन नहीं, उसके बारे में हमने ये ज़हन बना लिया कि अगर बेहयाई की भी तो मरने के बाद सजा मिलेगी ना, उसका बीमारियों से क्या ताल्लुक। उसके बीमारियों से क्या ताल्लुक। हैजा फैल जाए, हैजा फैल जाए और कोई तबीब बता दे कि अमरूद नहीं खाना है, डॉक्टर कह दे अमरूद ना खाना, तो कोई बेचने भी आएगा ना, क्या कहेंगे? क्यों लोगों की जान लेते हो भाई, क्यों लोगों की जान के दुश्मन बनी हुई हो? हैजा फैला हुआ है, डॉक्टरों ने कह दिया है अमरूद नहीं खाने, क्यों दूसरों की जान लेते हो? यही कहेंगे ना। यही कहेंगे। लेकिन बताइए, अल्लाह के नबी कह रहा कि बेहयाई फैलाओगे तुम माशरे में बीमारियां आम करोगे। कोई इसे भी कहता है खुदा के बंदो, क्यों कौम के दुश्मन बनी हुई हो बेहयाई फैला के, क्यों लोगों की सेहत के दुश्मन बनी हुई हो इस बेहयाई को फैलाकर? ये कहता है कोई नहीं कहता। अगर कोई बात करे भी तो क्या कहते हैं, पुराने पुराने ज़हन का आदमी, दुनिया कहां से कहां पहुंच चुकी है। हैजे के जमाने में कोई अमरूद खिलाए तो दुश्मन कहो कि ये जिंदगी का दुश्मन है, और ये बेहयाई फैला रहे हैं। और अल्लाह के नबी ने फरमाया माशरे पे इसका रिएक्शन और रद्द अमल आएगा, मूजी बीमारियां फैलेंगी। लेकिन आज बेहयाई से कदम पीछे हटाना क्यों मुश्किल हो रहा है? ये गलत जहनियत है कि इसका रिएक्शन मरने के बाद तो हो सकता है, इस दुनिया में नहीं हो सकता, मरने के बाद देखी जाएगा। ला ताकुल यतामा, ला ताकुलू अमवाल यतामा, यतीमों का माल ना खाओ। और फरमाया यतीम का माल खाना ऐसा है, कुरान में है, जैसे पेट में आग डाल रहा है। जहर तो नहीं खाएगा, यतीम का माल खा जाएगा। और कुरान कह रहा है आग अपने अंदर ले रहा है। लेकिन क्या ज़हन है कि इसका रिएक्शन अगर हुआ भी तो मरने के बाद होगा। आई थोड़ी होगा, खाओ मियां, खाओ जिसका माल है, खाओ जिसका भी माल है। हलाल हराम की तो तमीज ही मिटती चली जा रही है, और इसलिए मिटती चली जा रही है मेरे अजीजो कि जहर के रद्द अमल का, जहर के रिएक्शन का तो यकीन है, हराम का इस दुनिया में नतीजा है बद, उस पर ईमान नहीं। एक तो ये गलत फहमी है, मैं अर्ज कर रहा हूं अल्लाह के इरशादात, नबी के अहादीस इस पर भरी पड़ी है, जिसमें इस बात की नसीहत है, इस बात की तलकीन है कि अल्लाह का कानून जजा और सजा का जहां आखिरत में होगा, इस दुनिया में भी उसके असरात आएंगे।
उसका रद्द अमल दुनिया में भी आएगा, उसका इनाम इस दुनिया में भी मिलेगा। मिलेगा इस दुनिया में। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, कोई आदमी अपना रिस्क कुशादा करना चाहे इस दुनिया में, रिस्क कुशादा करना चाहे, तो फरमाया वो क्या किया करे? अपने वालिदैन के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने अकरबा के साथ हुस्ने सलूक से पेश आएगा तो इसका रिस्क भी बढ़ जाएगा, इसकी उम्र के अंदर भी बरकत आ जाएगी। दुनिया में उसको इसका सिला मिलेगा, दुनिया में। वालिदैन के साथ उसने सुलूक करेगा, रिश्तेदारों के साथ एहसान करेगा, अकरबा और करीबी रिश्तों के साथ अच्छाई करेगा इस दुनिया में, फरमा इसका रिस्क कुशादा हो जाएगा। इस दुनिया में रिस्क बढ़ जाएगा। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मन लदी मल इस्तिग़फार जअलल्लाहु लहु मिन कुल्ली ज़ीक़िन मख़रजा व मिन कुल्ली हम्मिन फ़रजा व रज़क़हु मिन हैथु ला यहतसिब। आप फरमाने लगे, जो आदमी माफ़ी मांगने की नेकी करेगा, कौन सी नेकी? माफ़ी मांगने की, और ये माफ़ी मांगने की नेकी बार बार करेगा और दिल से करेगा और कसरत से करेगा। ये माफी मांगने की जो नेकी करेगा ना, बार बार करेगा और दिल से करेगा और कसरत से करेगा, इस दुनिया में उसका इनाम पाएगा, उसकी जजा मिलेगी इस दुनिया में, मिलेगी दुनिया में। या रसूलुल्लाह क्या जजा मिलेगी? फरमाया जअलल्लाहु लहु मिन कुल्लि ज़ीक़िन मख़रजा, अल्लाह ताला उसके लिए हर तंगी से रास्ता निकाल देंगे। मुश्किलें आसान हो जाएंगी, बंद रास्ते खुल जाएंगे, बंदिशें टूट जाएंगी। जअलल्लाहु लहु मिन कुल्लि ज़ीक़िन मख़रजा, ये जजा आखिरत में नहीं, दुनिया में। वमिन कुल्ली हम्मिन फरजा, अल्लाह ताला उसे हर गम से निजात नसीब फरमा देंगे। सुभान अल्लाह। सेहत का गम, बेटियों का गम, औलाद का गम, माश का गम और गम ही गम, ये हमेशा दुखी रहती है, सोचती रहती है और नफसियाती हो गई है, दिमाग ही खुश हो गया है, नींद ही उड़ गई है, गम इतने लगे हुए हैं। गम ही खाए जा रहे हैं। अल्लाह के नबी बता रहे हैं, जो माफी मांगने की नेकी दिल से करेगा, बार बार करेगा, कसरत से करेगा, इनाम मिलेगा, दिलों का गम खत्म हो जाएगा, दिलों का गम खत्म हो जाएगा। लेकिन ये हमें शौक हमारे अंदर आए ना, जब यकीन आएगा ना, हम तो आज तक ये समझते हैं, आम लोग भी खवास लोग भी वो ये समझते हैं भाई जजा और सजा मरने के बाद है, वहां देखी जाएगी। यहां जो जिंदगी बनेगी ना, वो तो दुकान से बनेगी, कारोबार से बनेगी, डिग्रियों से बनेगी भाई, फैक्ट्री और कारखानों से बनेगी, माल से बनेगी, उसमें सुस्ती ना दिखाना, उसमें कोई नहीं सुस्ती दिखाता। और अल्लाह के नबी फरमाते हैं, नेकी से जिंदगी बनती है,
और 100% बनती है। तीसरी चीज वरज़क़हु मिन हैथु ला यहतसिब, सुभान अल्लाह, फरमाया जो माफी मांगने की नेकी दिल से करेगा, कसरत से करेगा, तीसरा इनाम इस दुनिया में मिलेगा। वरज़क़हु मिन हैथु ला यहतसिब, अल्लाह उसके माश का मसला वहां से हल करेगा कि उसके वहमो गुमान के अंदर भी नहीं था। उसके माश का मसला वहां से हल होगा, उसके वहमो गुमान के अंदर भी नहीं। अगर मुझे ये तीन चीजें नसीब नहीं तो मेरी नेकी ठीक नहीं, वरना नबी की बात तो ठीक है कि नेकी की ये तासीर इस दुनिया में मिलती है। मेरी नेकी में मिलावट हो सकती है, मेरी नेकी में खोट हो सकता है, मेरी नेकी नाकिस हो सकती है, लेकिन अल्लाह के नबी ने जो नेकी के समरात बताए वो तो यकीनी है। मैं अपनी नेकी अच्छी करूं, मैं अपनी नेकी अच्छी करूं, तो मेरे अजीजो अल्लाह करे हम ये बात समझ जाएं, हमारे दिलों में ये बात उतर जाए, हमारी ये गलत फहमी दूर हो जाए कि अच्छे और बुरे आमाल का नतीजा आखिरत में नहीं, दुनिया में भी होता है। और ये जो जहन बनाए कि अच्छे और बुरे आमाल के नतीजा सिर्फ आखिरत में है, इसने आज हमारी जिंदगियों को गुनाहों से भर दिया, इबादात में सुस्ती आ गई, औलादों की नेकियों की फिक्र खत्म हो गई। तालीम से जिंदगी बनती है, नेकी की तरबियत से भी बच्चों की जिंदगी बनती है, नहीं बनती। अगर बनती होती तो मैं फिक्र होती ना भाई। हाँ, तालीम की फिक्र है इस नेकी से जिंदगी बनी, नेक तरबियत से भी उसकी जिंदगी बनेगी। इस पे ईमान नहीं है, इसलिए फिक्र भी नहीं। पहले ऐसी मुसलमानों की ज़हनियत नहीं होती थी, पहले इसकी ज़हनियत ही मुसलमानों की ये होती थी कि जो भी मेरे हालात ख़राब हैं ना, घर के, मियाँ बीवी के, बाप बेटे के, बहन भाई के, माशरे के, सोसाइटी के और कौम के और मुल्क के जो भी हमारे हालात ख़राब हैं, मुसलमानों का जहन ये होता था अगर ये अपने हालात हम सही करना चाहते हैं तो उसका आसान रास्ता है हम अपने आमाल सही कर लें। तो मुसलमान अपने आमाल के इस्लाह की एहतमाम किया कर, फिक्र किया कर कि अगर अहवाल और हालत सही करनी है तो अपना अमल ठीक कर लूं। लेकिन अब ये ज़हनियत खत्म हो, ये सबक कहीं मिलता ही नहीं। पहले तो बचपन में मुसलमानों को ये सबक मिलता था ना, बेटे ऐसा करोगे तो तुम्हारे साथ ऐसा होगा। घर की दरसगाह में भी मिलता था, तालीमी इदारों के सामने यही सबक मिलता था कि बेटे ऐसा करोगे तो ऐसा करो होगा। ज़हनियत होती और जहां कुछ गलत होता था तो फौरन ज़हन जाता था इसलिए कि मेरा अमल गलत है, मैंने आज ये गलती की है, अल्लाह ने थप्पड़ मारा है, अल्लाह ने सजा दी, फौरन अपने अमाल की इसलाह कर लिया करता, फौरन अपने अमाल की इसलाह कर लिया करता। एक तो ये गलत ज़हनियत है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें सही तसव्वुर नसीब फरमा दे जजा और सजा का कि इसका रद्द अमल दुनिया में भी होता है, इसकी जजा आमाल की दुनिया में भी मिलती है, इसका अल्लाह हमें यकीन नसीब फरमा। दूसरी जो गलत फहमी है, दूसरी गलत फहमी यह है कि हमारा अकीदा तो है
कि मरने के बाद जजा और सजा होगी, अकीदत है। लेकिन दुनिया परस्ती ऐसी छाई हुई है, ख्वाहिशात की ऐसी जिंदगी है कि वो यकीदा इंतहाई कमजोर है, इंतहाई मुजमहिल है। और मुसलमान आज ऐसी जिंदगी गुजार रहा जैसे मरने की जिंदगी का मामला मेरे आज की जिंदगी से कोई नहीं है। अकीदत है इल्म के हद तक, लेकिन वो ईमान इतना कमजोर हो गया आखिरत की जिंदगी पर कि आज मुसलमान को जरा भी फिक्र नहीं होती कि आज नेकी और बदी की शक्ल में मैं अपने नामा अमाल में क्या लिखवा रहा हूं और कल मेरे साथ ये क्या होगा, ये उसे बिल्कुल फिक्र नहीं है। देखो मेरे भाइयों, 20 साल की जिंदगी, बच्चे की उम्र 20 साल की हो, बच्चे की उम्र 30 साल की हो, बच्चे की उम्र 25 साल की हो, हमें यकीन होता है कि पहले 20 साल या पहले 25 साल इतने अहम हैं कि बकिया 60 साल की जो जिंदगी है, 70 साल की जिंदगी है, इन दोनों का आपस में एक दूसरे का गहरा ताल्लुक, मानते हैं ना कि पहले 25 साल या पहले 20 साल का अगले 30 साल और 40 साल से बड़े गहरा ताल्लुक है। तो उस अगली 40 साल जिंदगी को संवारने के लिए पहले बच्चे के 20-25 साल संवारते नहीं संवारते, ऐसा तो नहीं करते क्या? ठीक है 20-25 साल को छोड़ो, खेल कूद में लगने दो, ठीक है ना, और उसके बाद इसकी जिंदगी बड़ी शानदार हो जाएगी अल्लाह चाहेगा तो, ऐसा कहते हैं? इसको स्कूल नहीं भेजना, इसको तालीमी इदारे में नहीं भेजना, इसकी कोई परवाह नहीं करनी, जैसे ही ये चाहे करने दो 20-25 साल तक, और उसके बाद इसकी अगली जिंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी। कोई करता है ऐसा? क्यों भाई? इसलिए कि यकीन है कि इस 20-25 साल पर अगली जिंदगी मौकूफ है। अगर ये अच्छी मेहनत की, कोशिश की, कुछ बना, अगले 25-30 साल अच्छे हो जाएंगे, ऐसा ही है। लेकिन मेरे अजीजों, आया मुसलमानों का ये ईमान भी है कि 60 साल जिंदगी का और इस 70 साल जिंदगी का अगले की खरबों साल की जिंदगी भी से ऐसा गहरा ताल्लुक है? क्या ये भी यकीन है कि 60 साल जिंदगी, 70 साल जिंदगी का आइंदा की खरबों साल की जिंदगी से भी ऐसा गहरा ताल्लुक है? ये अकीदा तो है, इल्म तो है, यकीन नहीं। ये यकीन है। वहां तो यकीन है 25 साल के बाद अगले 40 साल की जिंदगी का बड़ा गहरा ताल्लुक, वहां तो ईमान है। लेकिन 60 साल 70 साल जिंदगी का अगली जिंदगी से ऐसा ही गहरा ताल्लुक है कि जैसा करोगे वैसा नतीजा आएगा, नहीं? वहां क्या कहते हैं? वहां कहते हैं अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, अल्लाह ताला माफ फरमा देंगे, यहां जैसी भी जिंदगी गुजारो अल्लाह बड़ा रहीम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये अहमक है, अहमक, ये अहमक आदमी है। अलकैस मन दान नफ्स व अमिल लिमा बाद अलमौत, अकलमंद तो वो है जो आज ऐसी जिंदगी गुजारता है ताकि कल की जिंदगी अच्छी हो जाए। वल आजिज मन अतबा नफ्सहु वह वह व तमन्ना अल्लाह, ये अहमक आदमी है जो जिंदगी तो अपनी मन पसंद की गुजारता है, ख्वाहिशात की गुजारता है, नफ्स की मानता है, और फिर कहता है अल्लाह बड़ा मेहरबान है, फिर उम्मीदें अल्लाह पे धर लेता है। फरमाया ये अहमक आदमी है। जब अल्लाह ने एक कानून बता दिया, फमन यामल मिथकाल ज़र्रा खैरन यरा, जो एक जर्रे के बराबर भी नेकी करेगा उसका बदला मिलेगा, वमन यामल मिथकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा,
जो एक जर्रे के बराबर भी बुराई करेगा उसका रिएक्शन आएगा। وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ عَلَىٰ ظُهُورِهِمْ عَلَىٰ سَا مَا يَزِرُونَ یہ جو اپنے اوپر برا بوجھ اٹھا رہے ہیں گناہوں کا اپنے پشتوں پر بہت برا بوجھ ہے بہت برا بوجھ ہے بہت بڑی برائی اپنے سر لے رہے ہیں تو اللہ نے قانون بتا دیا ہے کہ تمہاری اس 60 سالہ 70 سالہ زندگی کا اگلی زندگی سے گہرا تعلق ہے ایسا نہیں سود کھاتے کھاتے مرے اور ایک آدمی حلال چن چن کے مرے دونوں کی کھربوں سال کی زندگی ایک جیسی ہوگی اللہ کہتا ہے مالکم کئی فتاکم تمہیں کیا ہو گیا کیسا فیصلہ کرتے ہو مالکم کئی فتاک کیسے فیصلہ کرتے ہو سا ما یحکمون بڑا غلط فیصلہ کرتے ہو ایک بے نمازی مرے اور ایک زندگی بھر نمازوں کے اہتمام کے ساتھ مرے ایک بے حیائی کی زندگی گزارے اور ایک حیا اور عفت اور پاک دامنی کی زندگی گزارے دونوں کا مرنا اور کل کی زندگی ایک جیسی ہوگی بالکل نہیں بالکل نہیں اللہ نے رحمت کے اعمال بتایا نا یہ کر لو گے میری رحمت متوجہ ہو جائے گی یہ کر لو گے میری بخشش ہو جائے گی یہ کر لو گے میں تمہیں اپنا بنا لوں گا اللہ کی نے رحمت کے مغفرت کے بہانے بتائے ہیں یہ کر لو کتنے گناہ ہیں ان گنت ہیں ڈھیروں ہیں ندامت کا آنسو لے کے آؤ پھر اللہ کی رحمت دیکھو کیسے معاف کرتے لیکن یہ تو نہیں کہ زندگی گندگی کی ہے نجاست ساتھ لے کے جا رہا ہے اور پھر قبر میں اس کے لیے جنت کا باغ بن جائے ایسا نہیں ہوگا تو یہ بہت غلط فہمیاں ہیں دونوں میرے عزیزوں ایک تو ہم یہ سمجھ بیٹھے کہ قانون جزا اور سزا کا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے سب اچھے اور برے اعمال کے نتیجہ مرنے کے بعد اور دوسری غلط فہمی یہ ہے کہ اس آخرت کی زندگی پہ یقین ایمان اتنا کمزور ہو گیا کہ سمجھتے ہیں اس کا اس زندگی سے کوئی ربط ہی نہیں 40 سال کی زندگی پہلے 25 سال سے ربط ہے اور ربط ہے تو کیا لگاتا ہے تبنائیاں اور اپنے بچوں پہ خون پسینے کی دولت لگا دیتا ہے کبھی اس کو انگلینڈ بھیجتا ہے کبھی اس کو یورپ بھیجتا ہے کبھی اسے آسٹریلیا بھیجتا ہے اپنے سے جدا بھی کرتا ہے وہ بھی جدائی برداشت کرتے ہیں پیسہ بھی لگاتے ہیں اور کتنے بدنصیب ہیں بس اوقات ایمان بھی دے دیتے ہیں لیکن ایک بھوت سوار ہے نا کہ 40-50 سال کا کیریئر بن جائے گا جوان بچیاں بھی بھیج دیتے بھوت سوار ہے کہ اس 25-30 سالہ محنت کی وجہ سے 40 سال کا کیریئر بن جائے گا ان کا آپس میں بڑا گہرا ربط ہے یہ ایمان نہ رہا کہ 60-70 سالہ زندگی کا کھربوں سال کی زندگی سے بڑا گہرا ربط ہے جو آج بوو گے جو آج محنت کرو گے جیسے آج زندگی گزارو گے کل اس کا نتیجہ تمہارے سامنے آئے گا یہ عقیدہ کمزور ہو گیا یہ عقیدہ کمزور ہو گیا میرے عزیزو اگر یہ دونوں چیزیں ہمارے دلوں میں آ جائیں یقین جانے ہمارے لیے اپنے اعمال کی اصلاح آسان ہو جائے ہمارے لیے اپنے اعمال کی اصلاح آسان ہو جائے اپنے بچوں کی صحیح نہج پہ تربیت آسان ہو جائے ہماری زندگی میں جو معاملات اور معاشرت میں گناہ رچے بسے ہیں نا جن کو چھوڑنے کی ہم ہمت نہیں کرتے ہمت آ جائے گی اگر یہ یقین آ جائے کہ اس کا رد عمل اس دنیا میں اور اس دنیا کی زندگی کا کھربوں سال کی زندگی سے گہرا رب کہ جو بویا کل کاٹنا پڑے گا بدلہ آئے گا
मैं यामल सू युजबी, अल्लाह करीम कह रहे जो करोगे भैया सजा तो मिलेगी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे नेकी पुरानी नहीं होती, और गुनाह भुलाया नहीं जाता, और जिस जात ने बदला देना है उसे नींद नहीं आती। नेकी पुरानी नहीं होती, गुनाह नहीं भुलाया जाता, जिसने जजा और सजा का फैसला करना है उसे नींद नहीं आती। अब तुम्हारा तुम्हारा मामला है, जैसा करोगे वैसा पाओगे, अब तुम्हारी मर्जी है क्या करते हो। नेकी नहीं पुरानी होती, उसका मीठा फल दुनिया में भी मिलता है, उसका इनाम आखरत में भी मिलता है। गुनाह नहीं भुलाया जाता, उसका रिएक्शन आज भी आता है, उसका अजाब कल भी है। जिस जात ने देना है ना, वो जात तुम्हारे हर किसी किए पर किसी से गाफिल नहीं। अब मामला तुम्हारे सपुर्द है, कैसी जिंदगी गुजारना चाहते हो। ये तो अल्लाह का कानून है, अल्लाह के रसूल की बात बताई हुई बात है, ऐसा ही होना है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भैया में दीन की सही समझ नसीब फरमा दे, दीन की सही समझ नसीब फरमा दे, और अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातों पे अल्लाह हमें यकीन नसीब फरमा दे, एतमाद नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين ہم سب کا کہا سنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما يا أرحم الراحمين تمام سامعين سامعات حاضرین حاضرات کو ایمان والی عافیت والی صحت والی زندگی عطا فرما اے مولا کریم گناہوں کی گندگیوں سے نجاستوں سے ہم سب کو محفوظ فرما اے مولا کریم نیکیوں پہ استقامت عطا فرما اپنے فضل سے تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی عطا فرما مولا کریم بری زندگی سے برے حالات سے بری موت سے محفوظ فرما بری صحبت سے برے لوگوں سے شریروں سے حاسدوں سے یا ارحم الراحمین ہم سب کی حفاظت فرما اے مولا کریم ظاہری باطنی فتنوں سے محفوظ فرما عافیت والی صحت والی ایمان والی زندگی عطا فرما ہمیں اپنے گھروں کا ماحول 100% دین کے مطابق ڈھالنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما معاملات معاشرت اخلاقیات میں ہمیں اصلاح کی سچی فکر نصیب فرما اے مولا کریم پورے دین پہ چلنا آسان فرما یا ارحم الراحمین اپنے فضل سے اپنے کرم سے تمام بیماروں کو صحت کاملہ شفاء عاجلہ نصیب فرما موذی امراض سے اسپتالوں کی زندگی سے یا ارحم الراحمین ہم سبھی کو محفوظ فرما حادثات سانحات سے حفاظت فرما اپنے فضل سے لقمہ حلال عطا فرما برکت والی زندگی برکت والی روزی نصیب فرما اے مولا کریم اپنے فضل سے جن کی بچیاں ہیں
उनके लिए नेक साले रिश्तों का इंतज़ाम फरमा। जिनकी बच्चियाँ घरों में जा चुकी उनके घरों को मोहब्बत और तकवे से आबाद फरमा। ऐ मौला हमेशा अपने बच्चे बच्चियों के तालीम तरबियत ज़िंदगी के सही फैसले करने की तौफीक अता फरमा। हमें अपने बड़ों के लिए सदका जारिया बना, हमारी औलादों को हमारे लिए सदका जारिया बना। ऐ मौला हमें अपने बड़ों के लिए राहत का सामान बना, सदका जारिया बना, हमारी औलादों को हमारे लिए राहत का, सुकून का और इज्जतों का बाइस बना। औलादों के आजमाइशों से महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन अपने फ़ज़ल से सारी उम्मत मुस्लिमा के हाल पर रहम फरमा। मुसलमानों में ईमानी इस्लामी अख़ुव्वत को ज़िंदा फरमा। रंग नस्ल वतन इलाके फ़िरक़े वतनीत के जितने बुत हैं ऐ मौला मुसलमानों को इन फितनों से महफूज फरमा। इस्लामी बिरादरी को आम फरमा, इस्लामी अहमियत को ज़िंदा फरमा। ऐ मौला करीम अपने फ़ज़ल से दुनिया भर के मज़लूम मुसलमानों की मदद और नुसरत फरमा। दीन की खिदमत के जितने नक्शे तेरे यहाँ मकबूल हैं सभी की इफादत फरमा। तमाम शोबों के लिए अहल लोग मुखलिस लोग अता फरमा। जो काम कर रहे उनके इखलास अहलियत में तरक्की अता फरमा। या अरहमर राहिमीन हमारे वतन अज़ीज़ को सलामती अता फरमा। ऐ मौला हमारे वतन अज़ीज़ को सलामती अता फरमा। ऐ मौला यहाँ ईमान हिदायत की फिजाओं को आम फरमा। शरीरों से और फसादियों से और फितनाबाजों से ऐ अल्लाह हमारे घरों को, हमारी ज़िंदगियों को, हमारे मुल्क को महफूज फरमा। ऐ मौला करीम जो मुसलमानों में नफ़रतों का बीज बोल रहे, बेहयाई को फ़रोग़ दे रहे, उनके शर से मुसलमानों को महफूज फरमा। यहाँ नेकी की और खैर की और तामीर की कुव्वतों को गलबा अता फरमा। हमारे मुल्क को इस्तेहकाम अता फरमा। इसे अंदरूनी बैरूनी ख़तरात से महफूज फरमा। यहाँ जो दीन दुश्मन मुल्क दुश्मन हैं ऐ मौला इस मुल्क को उनके फितनों से महफूज फरमा। ऐ मौला करीम जो बैरूनी दुश्मन अंदरूनी दुश्मनों के साथ मिलकर इस मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं अल्लाह इस मुल्क को उनके फितनों से और उनकी साजिशों से महफूज फरमा। इस मुल्क को सलामती अता फरमा, इस्तेहकाम अता फरमा। यहाँ रहने वालों में बहामी इत्तेफाक अता फरमा। या अरहमर राहिमीन इस कौम को ऐ अल्लाह बहामी इत्तेफाक और इत्तेहाद अता फरमा। या अरहमर राहिमीन हम सब के हाल पर रहम फरमा, हमारे शहर पर रहम फरमा, हमारे मुल्क पर रहम फरमा, पूरी उम्मत मुस्लिमा के हाल पर रहम फरमा। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين رحمتك يا ارحم